ये जो अपनी पेप जो स्कूटी है, इसके आगे जो ये टेल लाइट लगी थी, तो इसको हम खोलने वाले हैं। तो आप वीडियो देखिए, वीडियो पूरी देखना और वीडियो में बने रहिए। तो ये स्कूटी बिक चुकी है, ये बेच दी है, तो इसलिए टेल लाइट खोल रहे हैं। तो वीडियो में बने रहिए, देखिए। इसको खोलने के लिए एक स्क्रू ड्राइवर, एक ये लात, एक ये। तो एक बार सबसे पहले इसे इसके ऊपर एक कपड़ा घुमाते हैं। तो आप वीडियो में बने रहिए, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, तो चैनल को भी सब्सक्राइब भी करें। तो कपड़ा के हाथ से एक बार साफ कर देते हैं। अगर बाहर बुलाने आए हैं, चलते हैं। ये देख सकते हैं, मैं इधर मैं ये आए हैं बुलाने खेलने के लिए। तो मैं खेलने जा पाऊंगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर काम चल रहा है। ये अपना मिट्ठड़ हुआ, इसका यहाँ पर सेटअप करते हैं वापिस से और करते हैं काम चालू।